रहा है गाइस, अभी तो स्टार्ट किया हमने, बहुत सारा चीज़ देखना बाकी है, चलिए आपको भी दिखाते हैं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो यानी पार्ट 2 में। अभी भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग जानवर से मिलना आपको बाकी है, सो स्टे ट्यून्ड विद मी। हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका पार्ट 2 में। सो आज हम स्टार्ट करने वाले, ये जो आपको झुंड में जानवर दिखाई दे रहे हैं सामने, इनका नाम है चीतल। ठीक है, तो ये चीतल जो है वो बहुत सारे मतलब जैसे इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, भूटान, बांग्लादेश आदि देशों में पाए जाते हैं। और इनका जो बॉडी का कलर होता है वो ब्राउन होता है और वाइट वाइट स्पॉट्स बने होते हैं जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव लगते हैं। और ये हिरन का ही एक टाइप है। देख सकते हैं आप, सारे झुंड में एक साथ रहते हैं बिना झगड़ा किए। तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है इन्हें देख करके। सो अब आपको दिख रहा है लंगूर। और ये है साहिल, जो कि अपने शरीर पे पाए जाने वाले कांटों की वजह से, नुकीले कांटों की वजह से फेमस है। कहा जाता है अगर इसका कांटा आपको कहीं गड़ जाए तो फिर मतलब ब्लड आ ही जाएगा। बहुत ही नुकीला कांटा होता है इनका। नहीं, ये है क्या? और ये है सांभर, जो कि साउथ एंड साउथ ईस्ट एशिया में पाया जाने वाला एक बड़ा हिरन है। इनके सींग काफ़ी बड़े होते हैं। सांभर कहीं रहता है। उसका भी है, देखिए। और अब हमें दिख गया क्रोकोडाइल, मगरमच्छ। देख सकते हैं आप दोनों, एक इस साइड और एक उधर था। दोनों एकदम शांति से एक ही पोजीशन में थे। लग रहा था कि इन्हें मतलब ये जिंदा ही नहीं है। सबको पता ही होगा कि दुनिया में सबसे बड़ा सरीसृप यानी रेप्टाइल जो होता है वो क्रोकोडाइल ही होता है। हमको तो नहीं पसंद है। ये घड़ियाल है। आपको पता होगा घड़ियाल और मगरमच्छ देखने में सेम दिखते हैं, लेकिन दोनों अलग है। मतलब मगरमच्छ का मुंह थोड़ा चौड़ा होता है और घड़ियाल का पतला और लंबा होता है। मुंह खोल के एकदम है लेटा हुआ, लग रहा है कि स्टेचू है, पर ये रियल का है। बाप रे, लग रहा है एक्टिंग कर रहा है। और ये इस पार्क का सबसे खूबसूरत जगह था, जो मुझे लगा, सबको लगा, सब यहाँ पे सेल्फी लेने, फ़ोटो क्लिक करवाने में लगे थे। ओके, सो बोर्ड देख लिया आपने। अब है हम देसी भालू यानी स्लोथ बियर के पास। इन्हें देखकर तो हम सबका मन खुश हो गया। एकदम क्यूट लग रहे थे, लग रहा था जैसे हम रियल टेडी बियर देख रहे हैं। खूब मस्ती में रहते हैं ये आपस में, एकदम प्यार से खेलते रहते हैं हमेशा। सो आप भी देखिए और एंजॉय कीजिए। वैसे इनका नंबर घट रहा है और ये एक्सटिंक्ट एनिमल में आने लगे हैं, इसलिए IUCN के द्वारा डिक्लेयर किया गया है हर साल 12 अक्टूबर को वर्ल्ड स्लोथ बियर डे मनाया जाने का। और हर साल इसे मनाया जाता है ताकि इन्हें कंजर्व किया जा सके, इनके पॉपुलेशन को मेंटेन किया जा सके, लोग जाने इनके बारे में।
ओके, सो अब बारी है सांप घर यानी स्नेक हाउस देखने की। तो चलिए आपको भी दिखाती हूँ यहाँ पे कितने डेंजर और जहरीले सांप थे। सबको शीशे के अंदर रखा गया है, आपको जा कर के बस देखना है लाइन से सारे सांप को। देखने में तो बहुत डेंजर, सांप से ऐसा ही मुझे बहुत डर लगता है। एक से एक सांप थे, लेकिन देख सकते हैं आप वीडियो में। ये है बिल्ली सांप, क्योंकि इसका जो शरीर पे धार है वो बिल्ली के जैसा है, तो इसका नाम है बिल्ली सांप। और यहाँ है दो मुँहा सांप, इसका दोनों साइड से मुंह है। और ये है धारीदार करात, जो कि एक बार डस ले तो आदमी का बचना बहुत मुश्किल है। और ये है ट्रिंकेट सांप, इसके बारे में भी लिखा था बोर्ड में। बहुत सारे नए नए सांप देखे हमने। और ये है जहरीला करात, देख सकते हैं कितना चमकदार है। ये भी अगर एक बार डस ले तो बचना मुश्किल है। ये है कोबरा, ये भी बहुत डेंजर होता है, इसका विष भी बहुत ज़्यादा जहरीला होता है। और ये है अजगर, बाप रे, देख सकते हैं कितने मोटे मोटे हैं। घूम लिए पूरा, मज़ा आया, थक भी गए बहुत ज़्यादा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।